Hello everyone, I am Dr. Varun Rajpal, pulmonologist, chest specialist practicing in Swasthya Medicare Hospital, Greater Noida West. आपको रेस्पिरेटरी फिजिशियन, चेस्ट स्पेशलिस्ट को कब दिखाना चाहिए? अगर आपको इनमें से कोई सिम्टम्स हैं जैसे कि खांसी आना, छाती में दर्द होना, सांस फूलना, छाती से सीटी जैसी आवाजें आना, बलगम आना, बलगम में खून आना, ये कुछ कार्डिनल सिम्टम्स हैं चेस्ट के। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम्स आते हैं तो आज ही जाके पल्मोलॉजिस्ट या चेस्ट स्पेशलिस्ट से जाकर मिले। थैंक यू।